एक शख्स ने हुजूर की बारगाह में आके अर्ज की, या खैरुल बरिया, ऐ सारी मखलूक से बेहतर। तो महबूब ने मुस्कुरा के देखा, आंखें खोली, मोहब्बत भरे अंदाज में फरमाया, ये जो तुमने मुझे खैरुल बरिया कहा है ना, ये तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम है। गोया हुजूर फरमाने लगे, ये लक़ब जनाब इब्राहीम का है, खलीलुल्लाह उन्हीं का लक़ब है। और हुजूर ने सब की अजमतें बयान करके अपनी शान, अपनी अजमत, अपनी उम्मत को बताई। फरमाया जनाब मूसा कलीमुल्लाह हैं और बेशक हैं, हज़रत ईसा रूहुल्लाह हैं और बेशक हैं। फरमाया जनाब इस्माइल ज़बीहुल्लाह हैं और बेशक हैं, हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह हैं और हैं। लेकिन फरमाया अला वाना हबीबुल्लाह, ये याद रखना मुझे अल्लाह ने अपना महबूब बनाया है।